हेलो फ्रेंड्स, राम राम। दोस्तों, बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी। कह रहे थे बच्चे, दीदी स्नीजिंग चैलेंज करो, दीदी स्नीजिंग चैलेंज करो। तो मैंने सोचा चलो चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं। और दोस्तों, यदि मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, और जो नए हैं मेरे चैनल पे सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, टाइम बर्बाद न करते हुए चलते हैं, चैलेंज शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ 3 चीज़ों से चैलेंज करूँगी। पहला है रुमाल का कोना, दूसरा ये टिश्यू पेपर से मैंने ये बना रखे हैं, और एक है ये मनी प्लांट की थोड़ी सूखी हुई सी डंडी। तो इन 3 चीज़ों से करूँगी मैं। तो चलिए, पहले मैं करती हूँ डंडी से। एक अपने आप आती है, और ज़बरदस्ती लो तो बहुत अलग बात पड़ती है। एक हो गई। दो। हर एक से 3 बार करूँगी मैं। इस वाली में अच्छे से आ रही थी। तीन। अब इससे करती हूँ मैं। चार। चार हो गई ना दोस्तों। कुछ मेरे नाक में नुकसान नहीं कर जाए, क्या है ये। इस वाली नाक में जल्दी आती है, पता नहीं क्यों। इसी से करती हूँ। गर्मी बहुत है। कितनी हुई दोस्तों? 6। 6 हुई, 5 हुई, कितनी हुई? चलो मैं एक बार और ट्राई करती हूँ इसी से ही। चलो, तो गीला हो गया, मैं रुमाल के इससे कोने से करती हूँ। इससे तो बहुत देर में आई, इससे तो वही सही थे। इस वाली नाक में जल्दी आती है। एक बार और ट्राई करते इस वाली नाक में। ये नाक अच्छी है।
बड़ाई कर दी तो थोड़ी देर में ही। दोस्तों एक बार और ट्राई करती हूँ इधर से। अब बस हो गया, इस नाक का तो हो गया। इस वाली नाक में नहीं आती है। तो दोस्तों आपको कैसा लग रहा स्नीजिंग चैलेंज, और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। इसी नाक से करती हूँ एक बार और, इसमें जल्दी आ जाती है। लगता है थोड़ी देर में नाक बहने लगेगी। अरे ये नहीं, थोड़ा सही होना चाहिए कोना, अंदर जाके मुड़ गया। दोस्तों लाइक ज़रूर करना, लाइक करके जाना। हाँ अब सही है, अब सही है भाई। 1 and 2। हो गया दोस्तों, बस बहुत है आज के लिए। मेरी नाक दोनों ऐसी हो चुकी है, थोड़ी देर और करा तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना। और मिलते हैं अगली चैलेंजिंग वीडियो में। ओके दोस्तों, बाय बाय, राम राम।